हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाली हूँ अपनी बहुत ही फेवरेट रेसिपी और चीज़ चिली कॉर्न टोस्ट बोलते हैं, कई लोग इसे गार्लिक ब्रेड भी बोलते हैं, तो आप वो भी बना सकते हैं। तो आपको सबसे पहले जान लेना है क्या इंग्रेडिएंट्स लेने हैं। हम सबसे पहले लेंगे बटर और थोड़ा सा नमक, जिंजर गार्लिक पेस्ट, थोड़ी सी काली मिर्च पिसी हुई, थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स और थोड़ी ऑरिगेनो। जिंजर गार्लिक पेस्ट मैंने रेडीमेड लिया हुआ है, आप चाहे तो क्रश करके भी बना सकते हैं। थोड़े वेजिटेबल्स लेंगे, अनियन, कैप्सिकम, कॉर्न, और इसके बाद हम ब्रेड चाहिए, ब्रेड की स्लाइसेस या पाव ले सकते हैं। चीज़ लेंगे और चिली लेंगे। चिली बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है, इसके बिना मज़ा नहीं आने वाला है। सबसे पहले हम कॉर्न के जो कर्नेल्स हैं उनको निकाल करके बॉईल कर लेंगे। कॉर्न के जो कर्नेल्स हैं ये आपको ध्यान रखने हैं, थोड़े सॉफ्ट हो जाएं, बस इतना बॉईल करना है, बहुत ज़्यादा बॉईल आपको नहीं करना चाहिए। इसके बाद हम सभी जो वेजिटेबल्स हैं उनको हम काट के फाइनली कट करके प्रिपेयर कर लेंगे ताकि हम अपनी स्टफिंग को तैयार कर सकें। ऑनियन ले लेंगे, कैप्सिकम ले लेंगे, कॉर्न हमने बॉईल करके रखा हुआ है, तो सभी चीज़ें हमें एक साथ अब मिक्स कर लेनी है। चीज़ को हम घस के रेडी कर लेंगे और फिर अब हम पहले इसका ऊपर का स्टफिंग प्रिपेयर करेंगे। तो कैप्सिकम कट किया है हमने, प्याज कट किया है, इसमें आप कॉर्न के कर्नेल्स डाल देते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे, थोड़े से, आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा ले सकते हैं। थोड़े से चिली हमने जो फाइनली कट किए हैं वो डाल लेंगे, बहुत तीखी है इसलिए मैं बिल्कुल थोड़ा यूज़ कर रही हूँ। थोड़ी सी सॉल्ट स्वाद अनुसार डालेंगे, हाफ़ टी स्पून जैसा लगता है यूजुअली। थोड़ी सी हम काली मिर्च लेंगे, बिल्कुल थोड़ी, 1/4 टीस्पून जैसी। और चीज़ इसमें अब हम स्प्रेड करके अच्छे से, बहुत सारा चीज़, मैंने 2 क्यूब चीज़ यहाँ पे घसा है, काफ़ी सारा हो जाता है 2 क्यूब चीज़। 4 लोगों की फैमिली के लिए इतना सफिशेंट होता है। आप इससे ज़्यादा लोगों के लिए बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा बना सकते हैं, क्वांटिटी को डबल कर लें। और फिर इसको बहुत अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है, बहुत ही हल्के हाथों से मिक्स करें, नहीं तो फिर ये बहुत मैश हो जाएगा बिल्कुल चीज़। ये हो गया हमारा मसाला रेडी। अब हम लेयर बटर तैयार कर लेते हैं। हमारे बटर हमने जो लिया है 2 टीस्पून बटर लिया है, 2 टेबल स्पून इनफैक्ट। उसमें जो चिली फ्लेक्स हैं, थोड़े से बिल्कुल चिली फ्लेक्स में, बहुत कम मिर्च खाते हैं हम इसलिए मैं बहुत थोड़ा डाल रही हूँ, आप ज़्यादा डाल सकते हैं। थोड़ी सी ऑरिगेनो डाल लें, और अगर आप जिंजर गार्लिक खाते हैं तो आपको वो डालना है, मैं नहीं डाल रही हूँ। 1 पिंच ऑफ काली मिर्च डाल लें और फिर इन सबको मिक्स कर लेंगे। हमारे यहाँ गार्लिक नहीं खाते हैं इसलिए मैं नहीं मिक्स कर रही हूँ। बाकी इसी पेस्ट में आपको जिंजर गार्लिक मिक्स कर लेना होता है, ये आपको ध्यान रखना होता है। आप चाहे तो जो स्टफिंग बना रहे हैं उसमें भी आप गार्लिक की पीसेज अगर बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, जो गार्लिक ब्रेड बनाते हैं वो इसी तरह से बनाया जाता है। गार्लिक ब्रेड में बस यही होता है, ये जो बेस हमने रेडी किया है इसको बना करके हम ब्रेड पे लगा देते हैं, फिर चीज़ घस के हम बेक कर लेते हैं, गार्लिक ब्रेड तैयार हो जाता है। अब हम ब्रेड की स्लाइसेस ले लेते हैं फटाफट, और ब्रेड की स्लाइसेस में सबसे पहले ये जो बटर का हमने मिक्सचर तैयार किया है इसको अच्छे से काफ़ी जेन्युइनली स्प्रेड कर देना है। बहुत ज़्यादा मात्रा नहीं, बहुत कम नहीं, लेकिन पूरे में स्प्रेड हो जाना चाहिए। और फिर जो स्टफिंग हमने बनाई है वो हमें ले लेनी है, करीब करीब 2 चम्मच आपको स्टफिंग लेनी होगी। मेरी चीज़ थोड़ी गल गई थी इसलिए वो स्टिकी हो गया है, बाकी आप फ्रिज का पूरा जमा हुआ चीज़ लेंगे तो वो स्टिक नहीं करेगा। इस तरह से आपको सजा लेना है बिल्कुल। इसी तरह से हम एक एक करके सारे ब्रेड रेडी कर लेते हैं फटाफट। सब पे इसी तरीके से हम पहले बटर लगाएंगे और फिर थोड़ी थोड़ी स्टफिंग हमें सब पे डाल लेनी है। सब पे चीज़ की लेयर घस घस के डाल दें बिल्कुल आप, और इस तरह से सारे कवर हो जाने चाहिए। अब ये हमारा रेडी हो गया। ओवन को हमने प्री हीट किया है 220 डिग्री सेंटीग्रेड पे 10 मिनट्स के लिए। अब हम इसमें अपना बेक करने डालेंगे। अगर आप तवे पे बनाना चाहते हैं तो पहले आप बेस नीचे का ब्रेड जिस साइड में है वो सेक लें, इसके बाद पलट पलट कर धीमी आंच पे सेक सकते हैं। मैं इसको ओवन में OTG में डाल करके बेक करने वाली हूँ। इसको 10 मिनट्स मैक्सिमम मैं बेक करूँगी। आप 8 to 9 मिनट्स के बाद चेक कर लें, रेड होने लगे तो आप निकाल सकते हैं। और मैंने टेम्परेचर यूज़ किया है 220 डिग्री सेंटीग्रेड। इस तरह से इसको हम 10 मिनट्स के लिए अब सेट कर देते हैं।
आप तब तक रिलैक्स कीजिए। आप चटनी बनाना चाहते हैं, सॉस लगाना चाहते हैं, रेडी कीजिए। और ये देखिए हमारा रेडी हो गया है, बिल्कुल बेक होके बहुत अच्छा तैयार हुआ है ये। इसकी बेस मैंने, आप चाहें तो साइड्स कट कर सकते हैं, मैं ब्रेड वेस्ट नहीं करती हूँ साइड्स, इसलिए मैं काटती नहीं हूँ। आप चाहें तो साइड्स कट करके इसको फाइनली चॉप कर सकते हैं। और फिर इसी तरह से बाकी भी ब्रेड जो आपने प्रिपेयर किया है वो सभी डाल दें ओवन में। चलिए अब हम अपनी प्लेट लगा लेते हैं। बिल्कुल ये गया अंदर। 10 मिनट्स के लिए फिर हम सेट कर देंगे। और ये देखिए हमारा क्रिस्पी कॉर्न चिली टोस्ट तैयार हो गया है। और आप इसको टेस्ट करके देखिए, बिल्कुल दोनों साइड से आप देख सकते हैं बिल्कुल ये कड़क हो गया है और बहुत ही ऊपर की जो लेयर है वो बहुत ही सॉफ्ट और चीज़ी है। तो बच्चे तो इसे बहुत शौक से खाने वाले हैं। इसको पीसेस में आप ट्रिम कीजिए या जैसे भी। ऊपर से थोड़ी सी बैसिल लीव्स यानी तुलसी के पत्ते बारीक कट करके आप डाल सकते हैं। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो आप इन पे स्प्रेड करें और सर्व करें। बहुत ही यमी होते हैं दोस्तों। आप इसे टेस्ट कीजिए, बच्चों को बना के खिलाइए, हस्बैंड को बना के खिलाइए, सभी को बना के खिलाइए और फिर मुझे ज़रूर बताइए आपको कैसा लगा। टेक केयर फ्रेंड्स, लव यू ऑल। जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।